सो पीप्स आई एम बैक फ्रॉम द वर्क और अभी टाइम हो रहा है 11:30 PM एंड यू कैन सी कि बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो रहा है अभी एंड देयर इज़ अ वेदर अपडेट कि ये जो स्नोफॉल है वो कल रात तक कंटिन्यूसली होने वाला है. लाइक टुडे इज़ वेंसडे नाइट एंड ये जो स्नोफॉल होगा वो थर्सडे नाइट तक कंटिन्यूसली होने वाला है एंड दैट टू विल बी लाइक 2 centimeters per hour. Let's see कल सुबह के क्या हाल होने वाले हैं. I'll show you guys for sure. कल सुबह उठकर ही पता चलेगा. So अभी मैं जाती हूँ घर के अंदर बिकॉज बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी हो रखी है. And I'll see you peeps tomorrow morning. Bye for now. Hello, good morning. And मैंने weather update check कर लिया है अभी. And let's see बाहर के क्या हाल है. Start outside. Still snowing. So अभी हम जा रहे हैं बाहर and let's see. So अभी जो हमारा टेम्परेचर है that is -8 and it feels like -14. So अभी स्नोफॉल तो बंद हो चुका है but yeah let's see कि स्नो के क्या हाल है बाहर. बाहर चलते हैं थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं. अभी व्यू तो अच्छा लग रहा है यार. हल्का सा स्नो शावर है बट it's mostly cloudy. ये जो हम देख रहे हैं ये स्नो काफ़ी अक्यूमुलेट हो गया है बट अभी रोड्स क्लियर कर दिया है एंड साइड वॉक्स भी क्लियर हैं. सो अभी हम थोड़ा सा आगे चलते हैं एंड देखते हैं. यार एक चीज़ तो है कनाडा की, जैसे कि यहाँ पे कितनी भी सर्दी हो, कितना भी -, डिग्रीज में चले जाएगा टेम्परेचर एंड कितनी भी स्नो हो जाएगी, रोड्स ब्लॉक हो जाएंगे बट एक बहुत ही अच्छा सिस्टम है कि सारी स्नो हटा दी जाती है रोड से एंड लाइफ विल बी लाइक नॉर्मल. यहाँ पे कभी कुछ बंद नहीं होगा, सारे काम अपने रूटीनली चल रहे होते हैं. अभी आप देख सकते हैं मेरे पीछे का व्यू इज़ काफ़ी प्रिटी एंड सनसेट हो रहा है यहाँ पे. ऑलमोस्ट सनसेट इज़ लाइक माय फेवरेट थिंग, मुझे बहुत पसंद है. 5:30 इज़ द टाइम फॉर सनसेट एंड अभी ऑलमोस्ट 5 o'clock होने वाला है. एंड साइड वॉक्स में भी थोड़ी सी स्नो है बट स्टिल आई कैन मैनेज टू वॉक. अभी आई एम हेडिंग बैक टू होम और बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है बाहर. पीछे का व्यू इज काफ़ी प्रिटी. Stay tuned for more. I'll come up with more videos and more information. You guys stay tuned and stay safe. Bye bye.